السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا مولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها. وقال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. صدق الله العظيم. قابل احترام بزرگ و دوستو، اللہ تعالیٰ نے دین اسلام کو مکمل فرمایا ہے. مکمل دین ہماری زندگیوں میں آئے، اس کی ہمیں نیت کرنی ہے اور اس کی فکر بھی ہمیں کرنی ہے. مکمل دین کی نیت ہمیں کرنا ہے کہ ایمان، عبادات، معاملات، معاشرت، اخلاق، یہ جو سارے شعبے ہیں، یہ شعبے شریعت پر، سنت پر آئیں. اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس بات کا مطالبہ ہے: یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ. اے ایمان والو، مکمل اسلام میں داخل ہو جاؤ. اسی اسلام کا ایک شعبہ ہے معاملات کا شعبہ، جس کا تذکرہ چل رہا ہے. معاملات کی صفائی بہت ضروری ہے، اس لیے کہ معاملات کے بگاڑ سے حق تلفی ہوتی ہے. اللہ کے بندوں کے حقوق ضائع ہوتے ہیں معاملات کے بگاڑ سے، اور معاملات کا بگاڑ یہ عبادتوں سے دور نہیں ہوتا. عبادتیں شاندار ہیں، بہترین ہیں، لیکن معاملات بگاڑ ہیں، معاشرت میں بگاڑ ہے، تو عبادات سے یہ چیزیں دور نہیں ہوتی. اسی لیے ہر چیز اپنی جگہ اہم ہے. عبادات اپنی جگہ اہم ہیں، معاملات اپنی جگہ اہم ہیں. جیسے میں نے عرض کیا کہ معاملات اگر بگڑتے ہیں تو اس سے اللہ کے بندوں کے حقوق ضائع ہوتے ہیں، اور اللہ کے بندوں کے حقوق ایسی چیز ہے جس سے بندوں کے اعمال برباد ہو جاتے ہیں. تین باتیں ایسی ہیں اصولی طور پر جس سے انسان کے اعمال برباد ہوتے ہیں، یہ ہمیں ذہن میں رکھنا ہے. سب سے پہلی بات، اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں جو فرمائی وہ شرک ہے. فرمایا کہ لئن اشرکت لیحبطن عملک. اللہ تعالیٰ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے پوری امت کو کہہ رہے ہیں کہ اگر شرک زندگی میں آ جائے تو سارے اعمال برباد ہو جائیں گے. اور دوسری چیز ہے گستاخی. گستاخی خاص طور پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بے ادبی. سورہ حجرات میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا: ان تحبط اعمالکم وانتم لا تشعرون، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں بے ادبی اور گستاخی ایسی چیز ہے کہ انسان کا کیا کرایا سب برباد ہو جائے گا اور اس کو پتہ بھی نہیں چلے گا. اور تیسری جو چیز ہے وہ حقوق العباد میں حق اللہ کے بندوں کے حق کو ضائع کرنا ہے. جو حدیث ہے کہ قیامت کے دن ایک آدمی عملوں کے پہاڑ لے کر آئے گا، لیکن اس نے کسی کا حق دبایا ہے، کسی کا حق مارا ہے، جس کی وجہ سے دوستو کہ اس کے اعمال سب کے سب برباد ہو جائیں گے.
अल्लाह ताला हम सब की हिफाजत फरमाए। इसीलिए अमल की दीन की हिफाजत हुकूक से होती है, हम हुकूक अदा करने वाले बने। इसी को कहा الحافظون لحدود الله, अल्लाह ने जो हद मुकर्रर किए हैं उसकी हिफाजत करने वाले। अल्लाह के बंदों के हुकूक की हिफाजत करना, अल्लाह के हुदूद की हिफाजत करना, इससे अमल भी महफूज होगा, अमल का नूर भी महफूज होगा, अमल का असर भी बाकी रहेगा। तो ये मामलात का जो शोबा है उसी के आदाब का तस्किरा चल रहा है। उसमें एक बात है अमानत। अमानत यानी आपस में एक दूसरे के पर एक दूसरे के साथ अमानतें रखी जाती हैं। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में इसका हुक्म दिया है कि इन्नल्लाहा यामुरुकुम अन तुअद्दुल अमानाती इला अहलिहा। यकीनन अल्लाह ताला इस बात का हुक्म देता है कि अमानतों को उनके अहल की तरफ लौटा दो। जिस चीज जिस जो चीज जिसकी है उसके पास वो चीज लौटा दो। हदीस पाक में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कयामत की अलामतों में से एक अलामत बयान फरमाई है, अमानतें उठा ली जाएंगी और ऐसे उठा ली जाएंगी कि कम्युनिटी में, शहर में, इलाके में कोई आदमी अमानत वाला होगा तो उसकी तारीफ होगी, देखो फना आदमी बड़ा अमानतदार है। हालांकि अमानत का दीन का, अमानत का ईमान का जोड़ है। ला ईमान लिमन ला अमानत ला, ला दीन लिमन ला अहद ला। जिस आदमी में अमानत नहीं उसमें ईमान नहीं है। यह ऐसी चीज है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने अमीन बनाया, अमानतदार थे आप। हिजरत के मौके पर आपने यानी जो आप जो मुशरिकीन आपके दुश्मन, आपके जान के दुश्मन थे और प्लान कर रहे थे कि किस तरह आपको जो है नऊज़ु बिल्लाह कत्ल करें, उस मौके पर जो अमानतें आपके पास थीं वह अमानतें आप जो है उनको अदा करने की फिक्र कर रहे थे। हिजरत का हुक्म आ चुका था, आपने हजरत अली से फरमाया कि अली ये कुछ अमानतें हैं, कल सुबह इन अमानतों को उन लोगों तक पहुंचा देना और फिर मदीने मुनव्वरा में आके मुझसे मिल लेना। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात में ही निकल गए। दोस्तों ये हमारा दीन है, क्योंकि अमानत का अदा न करना खयानत है। खयानत क्या है? करप्शन है। जितना बंदे के दिल में अल्लाह का डर होगा, अल्लाह का खौफ होगा, उतना ही आदमी जो है इसका इस बात का ख्याल रखेगा किसी का माल गलत तरीके से मेरे पास न रहे। तकवा इसी का नाम है। तकवा जो है किसी खास कपड़ों का नाम नहीं है, तकवा किसी खास वजाकता का नाम नहीं है। तकवा क्या है? दिल में इस बात का एहसास और डर पैदा हो जाए कि मैं मेरे पास किसी का माल, किसी का हक ना हक मेरे पास ना आए। इसीलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बार बार इसकी वसीयत फरमाते थे, इत्तकुल्लाह इत्तकुल्लाह, अल्लाह से तकवा इख्तियार करो। क्यों? इसलिए कि ये सिफत हमारे दीन और दुनिया के मामलात को खूबसूरत बना देती है। अल्लाह कितनी बड़ी नेमत है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यानी सोचें, खैबर के मौके पर आप जो है सहाबा इकराम के साथ एक जगह पड़ाव डाले हुए हैं। एक आदमी बकरियां चराते हुए दुश्मनों के पास से, जो अभी इस्लाम नहीं लाए थे, वो बकरियां चराते चराते सहाबा के खेमे के पास पहुंच गए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा, सहाबा को देखा, दिल में बात उतरने लगी, कैसी जिंदगी है, कैसे मुबारक लोग हैं।
हालांकि वो बकरियां जो है वो दुश्मनों की चरा रहे थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको इस्लाम की दावत दी। तो आदमी कहते हैं कि अगर मैं इस्लाम कबूल कर लूं तो मुझे क्या मिलेगा? तो आपने फरमाया, इस्लाम अगर कबूल कर लोगे तो तुम हमारे भाई बन जाओगे, हम तुमको गले से लगाएंगे। तो वो आदमी कहता है कि मुझे आप गले से, मैं तो एक काला, मेरा रंग बिल्कुल, और मैं बकरियां चराता हूं, बिल्कुल गरीब हूं, मेरे जिस्म से वो आती है, मैं बिल्कुल माशरे का बिल्कुल यानी बेहसियत आदमी हूं, आप मुझे गले से लगाएंगे? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम इस्लाम में दाखिल हो जाओ, अल्लाह दीन की बरकत से तुम्हारे जिस्म की स्याही को नूरानियत से बदल देगा और तुम्हारे जिस्म की बदबू को खुशबू से बदल देगा। वो उन्होंने कलमा पढ़ लिया। अच्छा, कलमा पढ़ने के बाद, हालांकि सोचे दुश्मन की बकरियां साथ में हैं, दुश्मन की तरफ से आए हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें फरमाया कि ये बकरियां वापस करके आओ। ये असल चीज है दोस्तों, ये बुनियाद है, जिसको जिसका हक है वो हक लौटाना, जिसको जिसका हक है वो हक लौटाना, चाहे वो हक किसी भी शक्ल में हो, माल की शक्ल में हो, किताब की शक्ल में हो, चीजों की शक्ल में हो, किसी भी शक्ल में हो, जिसको जिसका हक मेरे पास है उस हक को वापस लौटाना। ये इस्लाम ने सिखाया है, इसको अमानत कहा है। अमानत ही का एक हिस्सा है आरियत। आरियत क्या है? ये भी हमारे आपस, हमारी माशरती जिंदगी में ये बात है, किसी जरूरत से यानी किसी से कोई सामान लेकर इस्तेमाल करना। आदमी को कभी भी किसी चीज की जरूरत पड़ सकती है, वो उसके पास नहीं है तो दूसरों से मांग रहा है, भाई कि आप मुझे थोड़ा ये चीज दे दो, इसको कहते हैं आरियत। इसमें भी जो है मामलात की गड़बड़ होती है। हालांकि किसी से कोई जरूरत का सामान मांगकर इस्तेमाल करना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है, लेकिन इस्तेमाल करने के बाद वापस करना ये भी साहब ने सिखाया है, क्योंकि अगर वापस नहीं करेंगे तो हक तल्फी है। एक मरतबा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अबू तलहा से इस्तेमाल के लिए घोड़ा मांगा। रिवायत में आता है उस घोड़े का नाम मंदूब था। फरमाया, अबू तलहा मुझे जरा तुम्हारा घोड़ा इस्तेमाल दे। जैसे आजकल कभी जरूरत के लिए कोई सवारी मांगता है, कोई सफर के लिए कभी वैन मांग लिए, कभी जो है ट्रक मांग ली, जैसा इस्तेमाल करना वैसा इस्तेमाल करके वापस करना है। इस तरीके से वापस इस्तेमाल नहीं करना है कि उस आदमी को, उस मालिक को उससे तकलीफ हो। तो लेना सिखाया तो देना भी सिखाया। ग़ज़वे हुनैन के मौके पर सफवान इब्न उमैया से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ हथियार, कुछ ज़िरह आरियतन ली। हालांकि सफवान इब्न उमैया अभी इस्लाम में दाखिल नहीं हुए थे उस वक्त। तो जब उस ग़ज़वे में जो है हुआ ये कि कुछ ज़िरहें जो है गुम गई, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सफवान ये कुछ ज़िरहें गुम गई हैं, तुम इसका मुआवजा ले लो, ये है मामला साफ। कोई चीज इस्तेमाल के लिए लिए थे, जाया हो गई या गड़बड़ हो गई, तो क्या करना है? मुआवजा है, मामला साफ करना है। सफवान ने फरमाया कि नहीं, मैंने लेता, मैंने माफ कर दिया। मामलात की सफाई का असर देखें। सफवान इब्न उमैया कहते हैं, मेरे दिल में इस्लाम की आज जो अजमत है वो पहले नहीं थी। तो आदमी दुनिया में रहते हुए कभी किसी से लेन देन होता है, लेन देन होता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मर्तबा किसी से प्याला मांगा, इस्तेमाल किया, वो जाया हो गया, तो आपने उसका बदला दिया, आपने उसका इवज दिया। ये हमें तरीका सिखा रहे हैं। बाद मरतबा आदमी किसी से कोई किताब मांगता है,
देखिए थोड़ा सा किताब दीजिए पढ़कर दूंगा, तो ये अमानत है, ये आरियत है, या आप ये किताब पढ़कर वापस देना जरूरी है। किताब पढ़कर वापस नहीं दे रहे, भूल गए, या उसमें अपना तसर्रुफ कर दिया, कुछ लिखना शुरू, ये सब जायज नहीं है। इसीलिए लेने वाले के लिए ये बिल्कुल ये बात जायज नहीं कि वो उसकी मर्जी के खिलाफ इस्तेमाल करे, ये अमानत में खयानत है। जैसे बाद मर्तबा घरों के अंदर बर्तनों में खाना भेजा जाता है, मिठाइयां भेजी जाती हैं, जो वाकई बर्तन जो इस्तेमाल के होते हैं, एक वो बर्तन है जो डिस्पोजल उसको जाया कर देते हैं, वो तो कोई मसला नहीं, लेकिन बास बर्तन है, उन बर्तनों में खाना भेजा जाता है। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में भी इसको फरमाया, अरायत अल्लज़ी युकज़्ज़िबु बिद्दीन फज़ालिका अल्लज़ी यदउ अल-यतीम वला यहुज़्ज़ु अला ताआमिल मिस्कीन फवैलुल लिल-मुसल्लीन अल्लज़ीना हुम अन सलातिहिम साहून अल्लज़ीना हुम युराऊन वयमनऊन अल-माऊन। इस सूरत का नाम सूरतुल माऊन है। माऊन की तफसीर में उलमा ने लिखा है जो रोजाना की इस्तेमाल की चीजें होती हैं, इसको देने में मना मत करो। नमक मांग लिया, थोड़ा सा जो है दूध मांग लिया, थोड़ी सी चीजें मांग ली, ये तो मांगने की आम चीजें हैं। बुखल की कंजूसी की अलामत यह है कि वयमनऊन अल-माऊन, ये रोज इस्तेमाल करने की चीजें भी, लेकिन जब ये चीजें दी जाती हैं तो फिर क्या है, वो बर्तन वापस कर देना चाहिए। औरतें जो है खिलाने में पिलाने में बड़ी सखी होती हैं, लेकिन बर्तन के मामले में जरा बराबर भी कंप्रोमाइज है। बर्तन ये हक है उनका कि भाई के बर्तन वापस होना है। अब बर्तन देना भूल गए, या बर्तन को अपने इस्तेमाल में लाना शुरू कर दिया, या वो बर्तन जाया हो गया, ये सारी चीजें हक तल्फी में आती हैं, अमानत में खयानत आती है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा खुद फरमाती हैं, मेरे पास बेहतरीन कीमती चादर थी, बहरेन से आई हुई। मदीने में किसी भी लड़की का निकाह होता तो वो आके ले जाते, इस्तेमाल करते, और इस्तेमाल करने के बाद उसको वापस लौटाते। सोचे सुभान अल्लाह, कैसे सादे सीधे लोग कितनी, लेकिन इस्तेमाल किया और उसको वापस किया। तो अमानत का मतलब यही है कि जब आदमी कोई किसी को कोई चीज देता है तो उसको लौटाओ। या आरियत का मतलब यह है कि जब कोई आदमी खुद से किसी से कोई चीज मांग कर ले, चाहे वो किताब हो, चाहे वो बर्तन हो, चाहे वो सवारी हो, चाहे वो कोई भी चीज हो, चाहे कोई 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 खातून किसी से जेवरात इस्तेमाल करने के लिए मांगे, अब इसे वापस करना, उसे सही तरीके से हिफाजत में रखना, क्योंकि अगर उसमें जरा भी आगे पीछे हो तो फिर जो है यह हक तल्फी होगी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हुर्मत माल मुस्लिम का हुर्मती दमी ही, आदमी के माल का एहतराम कैसे करना जैसे उसकी जान का एहतराम है। तो मैं अर्ज ये कर रहा था कि वो वाकया जो है, तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो जो बकरियां चराने वाले जो साहब थे, जब वो इस्लाम में दाखिल हुए तो आपने उनसे फरमाया कि ये जो बकरियां तुम्हारे पास है इन्हें वापस करके आओ, ये अमानत है। सुभान अल्लाह, वापस करके आओ, जिनसे मुकाबला हो रहा है उनका माल है, मुकाबले पर आने वाले माल की माल माल गनीमत होता है, वो बाद में है, लेकिन सुभान अल्लाह, देखो वो चरवाहा जो है उसने अपने मालिक से बकरियां चराने का एक अग्रीमेंट किया है, उसको वो मुआहदा सिखा रहे हैं, जाओ पहले तुम अपना ये मुआहदा पूरा करके आओ। ये एहसास, ये इस्लाम जो है ना, ये तकवा सिखाता है, ये इस्लाम देता है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें बताया कि ये तुम्हारे पास जो है ये अमानत है, इस अमानत को तुम दूसरों को उसके अहल तक पहुंचा के आओ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस में
پچھلے زمانے کے کا ایک واقعہ بیان فرمایا. سبحان اللہ, پچھلے زمانے میں تین لوگ جس کو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب میں نقل کیا ہے, اور اس حدیث کا نام حدیث الغار ہے. پچھلے زمانے میں تین لوگ سفر کر رہے تھے, اچانک زور سے بارش آئی, تو بارش سے بچنے کے لیے وہ ایک پہاڑ میں جو ہے جا کر وہاں کہیں سہارا تو لیں کسی چیز کا تاکہ بارش سے بچیں. دیکھا تو ایک غار نظر آئی, اس کے اندر چلے گئے. بارش تیز ہونے لگی, یہاں تک کہ ہوا کی وجہ سے ایک بڑی چٹان جو ہے نا وہ اوپر سے لڑکتے ہوئے غار کے منہ پر آ کے رک گئی. اب یہ تینوں کے تینوں اندر پھنس گئے. ان تینوں نے دیکھا کہ بھئی یہ کیا ہو گیا, یہ تو ہماری یعنی چٹان ہے, ہلا نہیں سکتے, نہ ہٹانا ممکن ہے نہ ہلانا ممکن ہے, کیا کریں, کھانا بھی ہمارے پاس نہیں ہے, ایک وقت کا کھانا ہے. پریشان ہو گئے. اب آپس میں بیٹھ کر انہوں نے سوچا کرے تو کیا کریں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کو پچھلے زمانے کے واقعات سے بھی سمجھایا کرتے تھے. آپ نے ان سے فرمایا دیکھو یہ تینوں لوگ جب پھنس گئے انہوں نے کہا کہ کوئی ظاہری طاقت, کوئی ظاہری تدبیر تو ایسی نہیں ہے کہ جو ان کو ہلا سکے, تھوڑا ہم اپنے اعمال کا جائزہ لیں, تھوڑا ہم اپنے اعمال کا جائزہ لیں, کیونکہ اس موقع پر اللہ پاک ہمارے عملوں سے ہمارے مسائل کو دور کرے گا. انہوں نے کہا چلو بھائی ٹھیک ہے, ہر آدمی اپنا اپنا جائزہ لے. تینوں نے بیٹھ کر اپنی اپنی زندگی کا جائزہ لیا کہ کون سا عمل ایسا ہے جو میں اللہ کے سامنے پیش کر سکوں, اور اس عمل کی برکت سے میں اللہ سے دعا کروں اللہ پاک یہ جو چٹان ہے اس چٹان کو دور کر دے. ایک آدمی سب سے پہلے اس نے اللہ سے ہاتھ اٹھا کر دعا کی, اے اللہ تو جانتا ہے میں تو ایک غریب آدمی ہوں, میرے پاس بس بکری ہے, اسی پر میرا گزارا ہوتا تھا, اور میری ماں میری بیوی اور میرے بچے, بکری کو چراتا رات میں, گھر آتا دودھ لے کر سب سے پہلے اپنی ماں کو پلاتا, پھر اپنے بچوں کو اپنی بیوی کو پلاتا. ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ میں جو ہے گھر پہنچا, پہنچنے میں تاخیر ہوئی تو میری ماں کی آنکھ لگ گئی تھی. میں اپنی ماں کو اٹھانا جگانا میں ادب کے خلاف سمجھا, ان کی راحت کے خلاف سمجھا, بس ان کے پیروں کے پاس کھڑے ہو کر میں جو ہے انتظار کرتا رہا کہ کب ان کی آنکھ کھلے اور میں دودھ کا پیالہ پیش کروں. بس ماں, ماں کا ادب, ماں کی عظمت, ماں کا احترام. اے اللہ میں نے جو عمل کیا ہے بس صرف تیرے لیے کیا ہے, کوئی دکھلاوا نہیں, تیری رضا. اے اللہ اگر یہ عمل تیری بارگاہ میں قبول ہے تو اے اللہ یہ جو مصیبت ہے اس سے مجھے نجات دے دے. حدیث میں آتا ہے یہ عمل اللہ کو اتنا پسند آیا تھا کہ اللہ تعالیٰ اس غار کا اس غار پر سے وہ پتھر کی چٹان ہٹا دیے, لیکن اتنا نہیں ہٹی کہ وہ نکل سکے, تھوڑا سا. اب دوسرا, اے اللہ میں تو ایک مزدور آدمی, میرے پاس مال اور دولت, اس نے جو ہے ایک عمل پیش کیا اللہ کے سامنے. ایک مرتبہ میری چچا زاد بہن کسی معاملے میں پریشان ہو کر میرے پاس کچھ پیسہ لینے کے لیے آئی, میں نے اس سے برائی کا اظہار کیا. وہ کہنے لگی کہ دیکھو میں تو بالکل یہ کام نہیں کرتی, تم میرے, میں تو مجھے مجبوری ہے, مجھے ضرورت ہے کچھ پیسے, کچھ میری مدد کر دو. اس نے کہا دیکھو تمہیں پیسہ چاہیے تو بس یہ ہے کہ تم یہ برا کام کرو. وہ کہتی ہے کہ بس وہ تیار ہو گئی. جب دونوں ایک کمرے میں آئے تو اس خاتون نے کہا, یہ آدمی کہہ رہا اللہ سے, اے اللہ, اس نے کہا اتق اللہ, اللہ سے ڈر, یہ جو تو برائی کر رہا ہے قیامت کے دن کھلنے والی ہے, مجھے اور تجھے اللہ کے سامنے کھڑے ہو کر اللہ کے سامنے جواب دینا ہے, اللہ سے ڈر. بس اس وقت میں ڈر گیا, کانپ گیا, اور اسی وقت کھڑا ہو گیا
और मैंने जो है जो पैसा था उसके हवाले किया और मैंने हमेशा हमेशा के लिए उन बुराइयों से तौबा कर। ऐ अल्लाह अगर ये अमल तुझे पसंद आया है तो इस मुसीबत से निजात दे दे। हदीस में आता है थोड़ा सा पत्थर और हटा लेकिन इतना नहीं कि निकल सके। अब तीसरा आदमी, उसने भी अपने अमल को पेश किया। अब देखो उसने क्या अमल पेश किया। उसने कहा ऐ अल्लाह तू जानता है मैं तो एक गरीब आदमी हूं, मेरे पास तो ज्यादा खाने पीने को कोई चीज नहीं थी, लेकिन मेरा एक दोस्त था, जब उसने वो सफर के लिए कहीं जा रहा था तो उसके पास कुछ रकम थी, वो रकम उसने अमानत के तौर पर मुझे रखवाई कि भाई ये रख लो, ये अमानत है, वापस आऊंगा तो ले लूंगा। और उसने ये कहा कि तुझे इजाजत है कि इसमें अगर तू इस्तेमाल करना चाहे तो कर सकता है, लेकिन जब मैं आऊं तो मुझे दे देना, क्योंकि अमानत का मसला यही है कि अगर किसी के पास कोई रुपये रखवाए जाएं तो उसको तो पूरा का पूरा ऐसे ही वापस करना है, खर्च करने की इजाजत नहीं है। हाँ अगर रखवाने वाला अगर कह दे कि हाँ तुम इसमें से इस्तेमाल कर सकते हो तो ठीक है। चुनांचे वो आदमी वो थोड़े से रकम दी और चला गया। एक साल, दो साल, तीन साल गुजरते गए, वक्त गुजरता गया। मैंने उसकी रकम को तिजारत में लगाया और अल्लाह ने तिजारत में बरकत दी। बकरियां, उस जमाने का माल बकरियां, ऊंट, गाय ऊंट, ये सारी चीजें उस जमाने की जो है उस जमाने का सामान थी, उस जमाने की आमदनी थी। बढ़ती गई। कई साल बाद मेरा दोस्त जो है ना सफर से वापस आया और उसने कहा कि भाई कि मेरी अमानत मुझे दे दो। उसकी अमानत तो 100 रुपये थी। वो कहता है कि अल्लाह अगर मैं चाहता तो उसको 100 रुपये दे देता, ये तेरे 100 रुपये हैं, लेकिन मैंने कहा कि नहीं, तेरी अमानत ये सारी दौलत है, ये सारी जायदादें हैं, ये सारे जितने भी गाय, ऊंट, घोड़े, ये सब। मैंने कहा ये क्या कह रहे हैं, बस तुम्हारे ही पैसों से मैंने ये सब तिजारत की है और ये तुम्हारा ही है। वो आदमी कहता है ऐ अल्लाह ये अमल मैंने सिर्फ तेरी रजा के लिए किए हैं, इसमें मेरा कोई जाती मफाद नहीं था। अगर ये अमल ऐ अल्लाह तुझे पसंद आया है, ऐ अल्लाह इसकी बरकत से, इस चट्टान से तू हमें निजात दे दे। वजी हदीस पाक में आता है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते इस अमल की बरकत से अल्लाह ने वो चट्टान हटा दी और तीनों के तीनों बाहर निकल आए। हजरत मौलाना यूसुफ साहब रहमतुल्लाह अलैह ये हदीस नकल करके बड़ी अजीब बात फरमाते हैं। इस किस्से में, इस रिवायत पर, इस वाकये में गौर करो। इन तीनों ने अपने हालात में, परेशानी में अल्लाह के सामने क्या पेश किया। इन्होंने अपनी इबादतों को पेश नहीं किया, अपनी तहज्जुद को, अपने तिलावत को, अपने जिक्र को, अपने तस्बीहात को पेश नहीं किया, बल्कि एक ने अपने अखलाक को पेश किया, एक ने अपनी माशरत को पेश किया और एक ने अपने मामलात को पेश किया। माशरत क्या है, मेरे माँ बाप के साथ मेरा क्या बर्ताव है। अखलाक क्या है, बेहयाई से बचना, हया की जिंदगी गुजारना। और मामलात क्या है, अमानत थी, अमानत में जितना नफा कमाया था उस सारा का सारा उसने वापस कर दिया। इन तीनों ने अपने अल्लाह के सामने हालात के वक्त, मुसीबत के वक्त अल्लाह के सामने अपने अमल को जो पेश किया वो अमल मामलात का, माशरत का, अखलाक का। इन अमलों की ताकत देखो कि अल्लाह ताला ने उस चट्टान को हटा दिया। हजरत मौलाना यूसुफ साहब रहमतुल्लाह अलैह बड़ी अजीब बात फरमाते थे, आज उम्मत हालात के चट्टानों में घिरी हुई है। जिंदगी के अंदर हालात ऐसे हैं कि हटाए हटते नहीं, किसी पर तंगदस्ती के हाल, किसी पर जो है परेशानियों के हालात, किसी पर जो है गमों के हालात। लेकिन आज हम सोचें अपनी जात से, कहीं मैं किसी का हक तो नहीं दबा रहा, कहीं मेरे जरिए से किसी को मैंने तकलीफ तो नहीं पहुंचाई। यानी आदमी सबसे पहले इसका जायजा ले, क्योंकि जो हालात मामलात की खराबी से बिगड़ते हैं, जो हालात मामलात की खराबी से बिगड़ते हैं, वो हालात कभी इबादत से दुरुस्त नहीं हो सकते।
चाहे दुआओं के जरिए, रोजों के जरिए, तिलावत के जरिए कितना बंदा अल्लाह के सामने गिड़गिड़ाता रहे, लेकिन जो हालात मामलात की खराबी से बिगड़े हुए उसे इबादत से दुरुस्त नहीं कर सकते। दोस्तों आज यही है कि इंसान अपने मामलात को बिगाड़ा हुआ है, अमानत में खयानत, हक वालों का हक अदा नहीं किया जा रहा है, हक वालों का हक किसी भी शक्ल में आदमी ये सोचे। आज क्या है दुनिया के अंदर ये मिजाज है, किसी भी तरह किसी का भी माल मेरे पास आ जाए, लेकिन ये दीन क्या सिखा रहा है, नहीं किसी का माल गलत तरीके से मेरे पास ना आए, इसकी एहतियात, इसकी फिक्र करना। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में इसके बारे में बड़ा अजीब जुमला फरमाया, यानी وَمِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ مَنْ إِنْ تَأْمَنْهُ بِقِنْطَارٍ يُؤَدِّهِ إِلَيْكَ, اہلِ کتاب میں سے بعض ایسے بھی لوگ ہیں, تعریف کرنے اللہ ہیں اہلِ کتاب, لیکن کیسے امانت دار ہیں, قنطار ڈھیر سارا مال بھی اگر ان کے پاس لا کر رکھ دو, يُؤَدِّهِ إِلَيْكَ, وہ ادا کرتے ہیں, امانت کو ادا کرنے والے, امانت کو لوٹانے والے, اس کے حق تک پہنچانے والے اللہ تعالیٰ تعریف کر رہے ہیں۔ وَمِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ مَنْ إِنْ تَأْمَنْهُ بِقِنْطَارٍ, قنطار کہتے ہیں ڈھیر سارا مال, يُؤَدِّهِ إِلَيْكَ, وَمِنْهُمْ, اور بعض ایسے بھی ہیں, مَنْ إِنْ تَأْمَنْ إِلَّا تَأْمَنْهُ بِدِينَارِ اللَّهِ يُؤَدِّهِ إِلَيْكَ, ایک دینار بھی اگر ان کو دے دو وہ ادا نہیں کرتے, إِلَّا مَا دُمْتَ عَلَيْهِ قَائِمًا, مگر یہ کہ ان کے سروں پہ کھڑا رہے۔ آدمی دے کے پچھتاتا ہے, میں نے اس کو قرض کیوں دیا, میں نے اس کے پاس امانت کیوں رکھوائی, میں اس نے پوچھا تو میں نے یہ چیز کیوں دی, اس نے تو اس کو ضائع کر دیا, اس نے تو اس کو تباہ کر دیا۔ الا ما دمت علیہ قائما, اللہ تعالی اس چیز کو بیان کرنے کے بعد سوچیں اللہ کے نزدیک یہ کتنی خطرناک چیز ہے, امانت کے ذریعے دوسروں کی حق تلفی ہوتی ہے, اس پر اللہ نے کتنی پانچ وعیدیں اللہ نے بیان فرمائی, اولئک لا خلاق لهم فی الدنیا ولا یکلمهم اللہ یوم القیامة ولا ینظر الیہم یوم القیامة ولا یزکیہم ولہم عذاب علیم, پانچ پانچ وعیدیں ہیں صرف ایک چیز پر, یہ جو آدمی ہے اس نے اللہ کے بندوں کے حق کو ضائع کیا, یہ حق ضائع کرنے کی نہیں کیا ہے, اللہ کہہ رہے ہیں اس کا کوئی حصہ آخرت میں نہیں ہے, اللہ اس سے قیامت پہ بات نہیں کریں گے, اللہ اس پر رحمت کی نگاہ نہیں ڈالیں گے, اور اللہ تعالیٰ اسے صاف نہیں کریں گے, اور اللہ تعالیٰ اس کے لیے دردناک عذاب ہے۔ اسی لیے دوستو کیوں مال جو ہے مالیات کا بہت اہم اثر ہے, مالیات بہت بڑی چیز ہے, اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حجت الوداع کے موقع پر آپ نے فرمایا مانگ کر لی ہوئی چیز کا واپس کرنا واجب ہے, ضرورت پوری ہو جائے فوراً واپس کر دو, چاہے قلم چاہے کوئی بھی چیز کیوں نہ ہو, کوئی بھی چیز کیوں نہ ہو۔ عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ علیہ سفر میں تھے, کسی سے قلم لیا حدیث یاد آئی لکھنے کے لیے, واپس کرنا بھول گئے, لمبا سفر طے کیا, پھر اپنے بیگ میں جب دیکھا تو قلم دیکھ کر انا للہ و انا الیہ راجعون پڑا, لوگوں نے کہا کیا ہو گیا, فرمایا کہ میں نے یہ قلم واپس نہیں کیا, بھول گیا, تو حضرت اس میں پریشانی کیا ہے, دے دیں گے, ایک تو قلم ہی ہے, یہ تو صرف قلم ہی ہے۔ عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ علیہ بڑی عجیب بات کہنے لگے, کل قیامت کے دن تمہیں پتا چلے گا صرف ایک قلم کے بدلے میں کتنی مقبول عبادتیں دینی پڑیں گی۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ اسی لیے دوستو آج یعنی ہم نیت کریں کہ ہم معاملات کے آداب جو ہم اس کا مذاکرہ کر رہے ہیں یہ ہمارے عبادتوں میں جان آئے, ہماری زندگیوں میں برکتیں آئے, یہ صرف اس کی ایک بنیاد ہے معاملات کی صفائی,
इबादत में दिल लगेगा, इबादत में जान आएगी, मामलात की सफाई पर जो है बरकतें आएंगी, मामलात की सफाई पर बरकतें आती हैं। आज हमारी सारी तवज्जो नफिलों पर, दुआओं पर, रोजों पर, तिलावत पर, वजाइफ पर, लेकिन मामलात के दुरुस्त करने का ख्याल तक नहीं आता, क्योंकि हमने इसको दीन नहीं समझा, हमने तो तस्बीहात और तिलावत को दीनदारी समझ ली। असल दीनदारी तो मामलात की सफाई और माशरत की पाकीजगी है, ये बहुत बड़ी चीज है, ये बहुत बड़ी चीज है। इसी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक वाकया अर्ज करके अपनी बात खत्म करूं। खुदा फरमाया करते थे कि कभी कभी मैं घर वालों के पास जाता हूं, रास्ते में कोई खजूर पड़ी हुई नजर आती है, मैं उसको खाने के लिए उठा लेता हूं, लेकिन फिर भी मुझे दिल में बात आती है कि कहीं ये सदके की तो नहीं, वहीं डाल देता हूं। सुभान, ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अमल है। आप खुद फरमा रहे, मैं कभी चलते हुए देखता हूं रास्ते में कोई खजूर, सोचता हूं उठा लो खाने के लिए, लेकिन जो है देखता हूं कि वो हो सकता है, क्यों? सदका तो आप पर जो है हराम है, नबूवत पर, नबूवत के घराने पर अल्लाह ने सदके को हराम कर दिया, आप वहीं रख दे, कोई और इस्तेमाल कर ले। सिर्फ इस वजह से शुबा, कितनी एहतियात कि किसी का नाहक माल मेरे पेट में ना आए, किसी की नाहक चीज मेरी जिंदगी में ना आए, इसी को कहते हैं एहतियात करना। दूसरों के हक बड़े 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 यानी मतलब यानी ये बड़ी यानी बड़ी सोचने की चीज है कि दूसरों का माल, दूसरों का हक कहां कहां पर जाया होता है। इसलिए एक बात है जो मैंने अर्ज की कि अमानत, अमानत क्या है? अगर कोई किसी के पास कोई चीज रखे तो उसको उसी तरह वापस करे, अदा करे, वक्त पर अदा करे, जिस वक्त जब वो कहे वापस कर दे। और दूसरी चीज, अगर किसी से कोई चीज इस्तेमाल के लिए अगर कोई ले रहा है, लेते हैं, दुनिया में जरूरतें पेश आती हैं, कभी सवारी ले ली, कभी कलम ले लिया, कभी किताब ले ली, कभी बर्तन ले लिए, कभी कोई कुछ, कभी कोई चीज ले, तो लेते हैं, तो उसे उस तरीके से इस्तेमाल करें कि उसका जो तरीका है, ऐसा तरीका ना हो कि जिससे उस आदमी उसके मालिक को जो है ना तकलीफ पहुंचे, और इस्तेमाल के बाद उसको वापस करने की फिक्र करें। क्यों? इसलिए कि ये मालियात में से, हुकूक में से है, और इसके अदा न करने पर इसका असर हमारे मामलात के बिगाड़ पर पड़ता है। अल्लाह तबारक व ताला हमें अमल की तौफीक नसीब फरमाए। अल्लाह तबारक व ताला हमारी जिंदगियों में मामलात की सफाई को जिंदा फरमाए। मैंने ये बात शुरू में भी अर्ज की थी कि इसकी फिक्र हमें करना है, ऐसा ईमान आदमी बनाए कि आदमी दुनिया में रहते हुए इस एहतियात के साथ जिंदगी गुजारे कि किसी का माल मेरे पास ना हक तरीके से ना आए। मामलात और माशरत दोस्तों, ये बड़ी बुनियादी चीज है, और अल्लाह ने दीन इसीलिए दिया है। दीन का मकसद क्या है कि मैं अच्छा इंसान बनकर दुनिया में जिंदगी गुजारूं। अच्छा इंसान कौन है? जिसकी माशरती जिंदगी, दूसरों के साथ बर्ताव, जिसके साथ मामला बिल्कुल पाक साफ होते हैं। दीन इसीलिए आया है। अल्लाह तबारक व तआला इस दीन को हमें सीखने की तौफीक नसीब फरमाए। वा आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।